वेलकम है जी आप सभी के मेरे इस वीडियो में। दोस्तों गाड़ी है स्विफ्ट डिजायर, मॉडल है 2021 की। अभी देखिए कस्टमर ने कल शाम को गाड़ी खड़ा किए थे, उसके बाद से गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रहा है। तो अभी हम आए उसको देखने के लिए कि गाड़ी स्टार्ट क्यों नहीं हो रहा है। तो आगे इसका जो फ्यूल पंप का रिले लगा होता है उसको भी हमने देखा, तो वो बाकी सारा चीज़ सही था। बाकी हम मोटर के पास आए तो मोटर इसका चल नहीं रहा। तो बाकी हमको डाउट हुआ कि इसका तार जो है कहीं ना कहीं कटा है। आइए दिखाता हूँ इसका कितना चूहों ने कैसे कतर दिया है पूरा। ये आप देख सकते हैं, ये कैसे चूहों ने एक एक तार को कैसे कतरा है। 1 2 3 4 5, इधर 6, इधर 7 तारों को चूहों ने बुरी तरह से कतर दिया था, जिसके वजह से इसका मोटर नहीं चल रहा था। और मोटर न चलने की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। तो जानकारी कैसे लगी, शेयर करें, लाइक करें। मिलते किसी अगले वीडियो में। धन्यवाद।